हेलो स्टूडेंट्स, ये वीडियो चैप्टर 11 नेचर्स ट्रेजर जो साइंस एनसीईआरटी क्लास 6 का है उसकी वीडियो है। इसमें मैंने हर एक पेज से जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते थे वो बनाकर डाले हैं। हो सकता है रिपीटेड भी हो, बट इससे आपकी तैयारी अच्छी हो सकती है बिकॉज़ ये चैप्टर बहुत ही बेसिक है। तो इसमें बहुत इजी क्वेश्चन आंसर्स हैं, आप इससे अपनी तैयारी कर लो और ये बहुत स्कोरिंग होने वाला है। थोड़ा सा लेंदी है बट इसमें मैंने शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स, फिलअप्स एंड एमसीक्यू सब मैंने इसमें ऐड ऑन कर दिया है। आप इसे अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक करिए और ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको नए नए अपडेट्स और लेटेस्ट नोट्स मिलते रहेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।